हेलो गाइज, मैं आपका योगेश कुमार, मैक्स फ्लिपर। तो गाइज आपको पहले तो बहुत सारा थैंक यू सो मच। आपने इससे पहले वाली वीडियो मतलब पार्ट 1 में बहुत सारा प्यार और सपोर्ट दिया, तो उसी के चलते हम इसका पार्ट 2 लेकर आए। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना। हम लोग मिलते हैं वीडियो के एंड में। Oh no! हेलो भैया। हेलो भैया। एक्चुअली क्या है भैया, मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ। हाँ करो। मैं क्या है बहुत दूर से आया हूँ, अच्छा। पागलैंड से। जान दो क्या? नहीं भैया, नहीं। अरे कहाँ से जानोगे, आपकी बस की नहीं। वैसे कोई बात नहीं, अब सुन लिया ना पागलैंड से। हाँ। मैं वो क्या है एक खुशबू सुंघाना चाहता हूँ, ठीक है? तो आप रेडी हो? हाँ, और ये जो खुशबू है ना, मैं सारे देश वाले जो लोग हैं, देश के लोग हैं ना, हाँ। सभी को देना चाहता हूँ। बट मैं स्टार्ट आपसे करना चाहता हूँ। अच्छा, मेरे तो से क्यों? आप अच्छे लग रहे हो यार मेरे को। अच्छा, कितना हैंडसम लग रहे हो, बॉडी वॉडी है, ठीक है? अरे मस्त लग रहे हो यार आप। तो मैं सुंघाऊं आपको खुशबू? हाँ। रेडी हो आप? रेडी। पक्का? पक्का। Oh no! Oh no! नहीं भाई, हो जाओ भाई। अरे एक्चुअली क्या है, हम प्रैंक कर रहे थे। तो हाँ जी गाइस, कैसी लगी वीडियो का बेस्ट पार्ट कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ गाइस, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि हमारी जो नेक्स्ट वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप जल्द से जल्द देख सको। और हाँ, वीडियो को एंड करने से पहले वीडियो पे प्यारा सा लाइक और फैमिली में शेयर कर दो वीडियो को। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।